प्रणाम मुखिया जी। हाँ प्रणाम प्रणाम। हमारे पंचायत का आप ही मुखिया हैं? हाँ हम ही हैं। तो आप जनता की बात काहे नहीं सुनते हैं? रे कौन हो तुम? हम आप ही के पंचायत का एक आम नागरिक हैं। क्या समस्या है? अरे उधर बुढ़वा लोग को पेंशन नहीं मिल रहा है, गांव में पानी पीने की समस्या है, ये सब आपको दिखाई नहीं देता है? रे तुम हमको वोट दिए हो, कैसे नहीं दिए हैं? हमको तो नहीं लगता है। हाँ जीतने के बाद हर नेता को ऐसा ही लगता है। अरे ऐसी बात नहीं है तो कैसी बात है? अरे 10,000 रुपया लो और अपना मुंह बंद रखो। 10,000 रुपया लेने से और अपना मुंह बंद रखने से गांव में जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी क्या? अरे अरे वरे मत करिए, गांव में विकास के लिए काम करिए, काम के साथ साथ आपका नाम भी होगा। ठीक है चलते हैं। जय हिंद जय भारत।